पिता का नाम श्री नाथूराम। जल्दी आ जाइए। और आगे चलूं क्या? जब हम नाम लेते हैं तो 2-4 पीढ़ी तक छोड़ते नहीं है। ये नहीं कि 4 खड़े हो गए तो अब मुंह बंद कर लो, हाँ तो लाली साल वाली आ जाओ, लाली वाली आ जाओ, लाली। और रिक्त स्थान भर चमत्कार पेश। यहां तो बिफोर लो, पूछने वाले से बिफोर। लेकिन क्यों इसलिए बिफोर दिखा रहा हूं क्योंकि सामने स्क्रीन नहीं चल रही है तो प्रश्नकर्ता बदल नहीं पाएगा, इसलिए बिफोर दिखा दिया है। दर्शक लोग देखें, आज सामने की स्क्रीन खराब है इसलिए मैं बिफोर दिखा रहा हूं क्योंकि तुम बदल ही नहीं पाओगे मैंने क्या लिखा। ये तो लाइव में बैठे लोग देख रहे हैं, क्या लिखा दिखा दिया जाए एक बार उनको। भैया सीधे बैठो, पढ़े लिखे आगे आओ, अनपढ़ पीछे बैठो। अच्छा आप अनपढ़ हैं? आप पढ़े लिखी हो? नहीं, बेइज्जती नहीं कर रहा हूं, हमारी मम्मी तो बिल्कुल नहीं पढ़ी है। तो आ जाओ दोनों के पास, आ जाओ आ जाओ। अरे कोई बात, अरे आ जाओ, माइक उठाओ। इतना तरह का हो तुम, दादा मतारी अच्छी है हमारी डुगरिया। हाँ बोलो क्या बात है, क्या पूछना है बताओ। मैया इसको डांटो अच्छे से, बोलो पूछो क्या पूछना है बोलो। महाराज जब से हमने बच्चा की शादी करी है तब से हम बहुत परेशान। क्या हो गया तुमको? हमारी तबीयत ही ठीक नहीं रहती है। क्या हो गया तबीयत में? तो हम कोई बीमार नहीं रहते, जब से शादी वो खांसी को जुकाम को बुखार बनो ही रहता है, बहुत अच्छा, परेशान। और इनकी जा रहे इनको घरों बैठो यार, इनका गला बिल्कुल बंद करो। माइक दो, क्या हो गया? 5 साल हो गई, आवाज नहीं निकलती है। अच्छा आंखें बंद करना, आंखें बंद करो, आंखें बंद करिए। आप बोलिए, अब माइक से बात करिए। 5 साल हो गई, आवाज नहीं निकलती। अब बात करिए, क्या नाम है? संगीता। अब तो निकल रही, ऐसे ऐसी निकलने लगे। ऐसी ही निकलेगी? ऐसी निकले, बोलते हैं थक जाते, जीव है सूख थी। माता जी क्या अटक रही है अब? क्या अब तो सही है मगर जीव सूख रही है। तो कहो बंद कर दूं? बंद कर दूं इच्छा हो तो? नहीं मैं गुरु महाराज, हम गंगा का जल लो, गले में खराशे आ गई हैं, थोड़े उसमें जो जीव है ना उसमें दाने निकल रहे हैं, तो वो आपके थूक को सिका देती है तो गला रुक जाता है, जीव लिपट रहते हैं। मैं बोल तो रहा। ठीक है, स्क्रीन पर देखो, पूजा साकवाल। क्या क्या लिखा है? कहां से आए हो आप? हैं? हमने लिखा सुने, पूजा साकवाल, भिंड, पिता जगदीश। भिंड में आपका क्या है? लड़का की ससुर है जी। लड़का ससुर है। पूजा साकवाल, भिंड, पिता जगदीश, मकाना मीना, मायके में 30 नवंबर से घरे बैठी है 2021 से। बोलो हाँ या ना? 29 नंबर मान लो, 28 मान लो, लेकिन बैठी है नवंबर से। बहू है भाई। हाँ तो आई बहू? नहीं बहू तो आज भी चली गई, फिर हम नहीं आ रही। कब कब चली गई? अभी आ गई थी 20 अप्रैल। 20 अप्रैल को फिर चली गई ना? यहाँ पे चली, 20 अप्रैल आई थी फिर चली गई। चलिए पीछे लिखा है, पढ़िए। 20 अप्रैल को बहू पुनः घर गई है, समस्या का समाधान होगा। और 20 नवंबर 2021 को पति रोहित कुमार की का समस्या यानी विवाहित, पुलिस में जॉब करता है राकेश, समझ रहे ना? खांसी की शिकायत आपको है, जुकाम रहता है, सीने में पीड़ा है और 20 जून से लाभ होगा आशीर्वाद। बताओ शादी कब हुई थी आपके लड़के की? 30 नवंबर 2021। किधर? 30 नवंबर 2021 को। और ये लिखा है अप्रैल में गई। अप्रैल में गई। 20 अप्रैल को गई मायके। वो आपके साथ नहीं रहना चाहती और पति को छोड़ना भी नहीं चाहती। समस्या का समाधान होगा, हमारी गारंटी है। आपके घर में बाधा नहीं रहेगी, तत्काल लाभ। और इन पे जो खेलता है ना वो को है, सुन लो, तुम्हारे घर में जो खेलत हैं वो है मंगल प्रसाद। और वो बताते हैं अपने आप को नाथूराम, नाथूराम के नंगरे बाबा के साथ के संयोजक देवता। और परीत के रूप में आपके ऊपर आते हैं दमिनी का देवता है। कौन? उनको परीत नहीं, आऊत को। आबूत बालक,
हाँ, अऊत बालक और अरे विश्वागल हमें है। पता है भैया, हमें पता है, हम बोल तो रहे हैं। हमें पूरा हो थे ना क्या, तो वो कहता कि मेरी बात तो सुन लो। मंगल प्रसाद प्रेत बने उनके बाबा और दिवनी के देवता नंगरे बाबा आपके पूज रहे हैं और कालका आपकी रक्षा कर रही हैं और नंगरे को कंट्रोल कर रहे हैं प्रेत, और साथ में अबूत बालक, अबूत जिसको बोलते हैं जो छोटा हो, कुंवारा हो, जिसको बोध ना हो, उसको भिंड जिले में अबूत कहते हैं। हाँ, और स्वागल बता रहे। ठीक है, आपके ऊपर परीत हैं और ये आना चाहते हैं, और साथ साथ नंगरे बाबा आपके घर के कुल के, आपका वंश जो चला है वो नंगरे बाबा से चला है। राइट, माइक से बोलो हाँ है ना। कालका को बैठा नो माइक, नहीं, बिल्कुल सही बात है महाराज आपकी, ये बात ठीक है। और ये आलका कालका एक नहीं रहे, आप ऐसा करियो, आप 100 रुपए की जलेबी प्रसाद सुबह 5 कन्याओं को भोजन करा दीजिए, सुबह सुबह, ठीक है। और आपके पास में एक 100 का नोट है, निकाल लीजिए, कोई भी नोट निकाल लीजिए, जिसका नंबर है 6CK 437873। गुरु जी, इनके बिस्वेल तो नहीं है, बिस्वेल बताते हैं। वो तो नांग होते हैं, विश्वेल वाले नांग। तो बिन वो कह रहे हैं कि अरे हम जब कह रहे हैं वो अबूत वही है। अच्छा, आप अपने पंचायत क्यों कर रही हो? भिंडी लेके चाटते ज्यादा है, लेकिन हम चाटते नहीं, हम भी भिंडी लेके हैं, बोलते ज्यादा है। दिखाइए, देखिए 73 और इसमें भी 73 लो। बोलिए पंडोकर सरकार की। जब मैंने बोल दिया आपके घर में बाधा नहीं रहे और आपकी जो पत्नी है वो स्वागल कालका के रूप में है और आपने 2 शादी की हैं, तो मैं बोल तो रहा हूं, ये लिखा है कालका, मेरे भगवान जब पढ़ लो, ये लिखा कालका स्वागिल, तो उन्हें बैठाना पड़ेगा। तो कहा हम बैठा रहेगा, वही तो। शादी तुमने करी, हम बैठा रहे। हम कलम आ गुरु जी भैया मेरे आज मेरे को लग गया तुम्हें तंग के तंग करें दे और ज्यादा खराब कर दें। जाओ भगो, डाटा समाप्त हुआ, नहीं होगी, तुम तो बस वजन कम करो, पंडो सका का जल पियो, लाभ होगा, और थोड़ा गले में ज्यादा जोर मत लगाया करो खांसने में। जाओ भगो, आउट गो, अरे जाओ भगो, हो गया। हनुमान पंच अखाड़े में बैठना, और कल में दमनी के देवता तुम्हारे खेलेंगे कल हनुमान पंच अखाड़े में, जाओ पहुंच जाओ। वे नगरे नहीं कोचंद बने रहे। बोलो पंडोकर सरकार की, श्री हाथीवान महाराज की जय।